दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आप आने वाले मेरे नए वीडियो को सबसे पहले देख सकेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव। स्वागत करता हूं चैनल पर जिसका नाम है समथिंग टेक्निकल। दोस्तों लेकर आ गए आपके लिए टेक्निकल न्यूज का 36वां एपिसोड। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों पहले न्यूज Redmi Note 5 Pro में Oreo अपडेट को लेकर न्यूज में ये सामने आया है कि MIUI 9.5 के साथ Oreo अपडेट आ जाएगा Redmi Note 5 Pro में। कई दिनों से डिले हो रहा है कि मिड अप्रैल में आएगा, लास्ट अप्रैल में आएगा, लेकिन अभी ये एक न्यूज में आ चुका है कि MIUI 9.5 के साथ Redmi Note 5 Pro में Oreo अपडेट आ जाएगा। दोस्तों Redmi 6 Pro को लेकर Redmi 6 Pro चाइना में लॉन्च हो चुका है। इसमें आपको 5.84 इंच की फुल HD डिस्प्ले मिल जाती है, जो कि एक नॉच के साथ आता है, जो कि iPhone 10 में नॉच है। उसी तरह इसमें भी आपको एक नॉच दिखने को मिलेगा। 12+5 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा, 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा और इसमें आपको 4000 mAh की बैटरी मिल जाएगी। क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 625 प्रोसेसर मिल जाएगा और इसमें आपको 3 वेरिएंट देखने को मिलेंगे, जो कि पहला है 3GB 32GB रैम। इसमें आपको 10,400 रुपए देने पड़ेंगे। अगर आप 4GB रैम 32GB इंटरनल वाला लेते हैं तो आपको 12,500 रुपए देने पड़ेंगे। अगर आप 4GB रैम 64GB इंटरनल वाला लेते हैं तो आपको 13,600 रुपए देने पड़ेंगे। अब देखते हैं इंडिया में जब लॉन्च होता है इसकी प्राइस में क्या अंतर आते हैं, क्या ऐसा ही प्राइस रहेगा या फिर इसमें बढ़ोतरी भी हो सकती है। दोस्तों से एप्पल के वाटरप्रूफ एयरपोर्ट को लेकर एप्पल अपने एक नए एयरपोर्ट पे काम कर रहा है, जैसे कि वो वाटरप्रूफ है और आप उसको वायरलेस तरीके से भी चार्ज कर सकते हैं। और एप्पल का कहना है ये 2019 तक इसको लॉन्च कर सकता है। दोस्तों से बर्ड ड्रोन को लेकर चीन ने अपने नागरिकों पर नजर रखने के लिए एक पक्षी का आकार का एक ड्रोन बनाया है, जो कि एक पक्षी की तरह दिखता है और वो भी उड़ेगा अपने पंखों को फड़फड़ा कर एक पक्षी की तरह, और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि वो ड्रोन है। और इस तरह वो अपने पूरे नागरिकों पर नजर रख सकते हैं। और इसकी रफ्तार की बात करें तो 40 किलोमीटर प्रति घंटा इसकी रफ्तार होगी। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपना जो भी सुझाव हो या फिर सवाल हो तो कमेंट में बता दें। और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आता रहे मेरे नए नए वीडियो की। तो जय हिंद, जय भारत।